क्या काओ। जानते हैं कि अंतरिक्ष में एक ऐसा बादल है जिसमें शराब की बारिश होती है। इसे कहते हैं सैजिटेरियस B2। ये एक विशाल इंटरस्टेलर गैस क्लाउड है जो हमारी आकाश गंगा के सेंटर के पास मौजूद है, और इसमें इतनी एथेनॉल है कि पूरी दुनिया को अरबों साल तक शराब दी जा सकती है। साइंस इसे ऑर्गेनिक कंपाउंड की मौजूदगी के रूप में देखती है, जो शायद जीवन के संकेत भी हो सकते हैं। क्या आप मानते हैं कि ब्रह्मांड में पार्टी चल रही है? बताइए कमेंट में। ऐसी ही जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।